तो फ्रेंड, क्या आपके भी मोबाइल फोन में आवाज बिल्कुल कम आता है? होता क्या है फ्रेंड कि हम कोई फोन नया खरीदते हैं तो नया तक वो ठीक चलता है और वो जैसे जैसे पुराना होता है तो उसका साउंड जो है, आवाज जो है उसका आना वही बंद हो जाता है, आवाज बिल्कुल कम आने लगता है। और कई बार तो ऐसा भी होता है कि सब कुछ मोबाइल का ठीक भी रहता है, फिर भी कोई सेटिंग की वजह से आवाज बिल्कुल कम आने लगता है। तो फ्रेंड, अगर आपके भी मोबाइल में आवाज बिल्कुल कम आ रहा है, नहीं आपको सुनाई दे रहा है, ना तो आपको कॉल करने टाइम आवाज आ रहा है, ना तो आपको गाना सुनने टाइम आपको आवाज आ रहा है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि आप किस तरीका से अपने मोबाइल के साउंड को बढ़ा सकते हैं। अगर आपके भी मोबाइल में आवाज बिल्कुल कम आ रहा है तो आप उस आवाज को कैसे बहुत ही आसानी से बढ़ा सकते हैं, सब कुछ इस वीडियो में आपको पता चलने वाला है। मैं आपको इस वीडियो में 2-3 सेटिंग बताऊंगा। अगर आप वो 2-3 सेटिंग को कर लेते हो अपने फोन में तो 100% गारंटी लेता हूँ कि आपका जो आवाज है आपके मोबाइल का वो 100% बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तो फ्रेंड, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपको अपने मोबाइल की आवाज को बढ़ाने के लिए सबसे पहले आपको अपने फोन पे आ जाना है। अब यहाँ पे आपको अपने फोन में सेटिंग एप्लीकेशन को खोज लेना है। देख सकते हो यहाँ पे सेटिंग एप्लीकेशन है, सिंपल सा इसको ओपन करनी है। जब ओपन कीजिएगा तो कुछ इस तरीका से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन। देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है साउंड एंड वाइब्रेशन। आपको सिंपल सा इसके ऊपर क्लिक करनी है और अभी जो सेटिंग मैं आपको बताऊंगा फ्रेंड, आपको अपने फोन में सेम यही सब सेटिंग को करना है। मैं 100% गारंटी लेता हूँ कि आपका जो मोबाइल का आवाज कम आ रहा है वो आवाज बढ़ जाएगा। तो चलिए अब वीडियो को यहाँ से ध्यान से देखिए, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए यहाँ से। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हो दिया हुआ है म्यूट। अगर यहाँ पे ये आपका ऑन है तो होगा क्या फ्रेंड, अगर आपका फोन में कोई भी कॉल करेगा तो आवाज वो आपको आएगा ही नहीं। अगर ये आपका यहाँ पे ऑन है तो इसको यहाँ से बंद कर लीजिए। जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे मेरा बंद है, इससे होता क्या है मैं बंद करके रखा हूँ, अगर फोन कोई करता है तो आवाज मुझे आ जाता है। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो सेकंड में लिखा हुआ है वाइब्रेट व्हेन साइलेंट। अगर आप चाहते हैं कि आपके फोन में अगर कोई कॉल करे तो सिर्फ वाइब्रेट ही करे तो यहाँ से इसको आप ऑन कर सकते हो। और यहाँ पे तीसरा नंबर पे देख सकते हो लिखा हुआ है वाइब्रेट व्हेन रिंगिंग। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने इसको भी ऑन करके रखा है, क्योंकि इससे होता क्या है कि अगर मुझे कोई कॉल करता है तो मेरा फोन का रिंगटोन भी बजता है और वाइब्रेट भी करता है। इससे होता क्या है, अगर आवाज कम भी आता है तो वाइब्रेट से पता चल जाता है कि कोई कॉल कर रहा है। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो ये जो मीडिया लिखा हुआ है, सबसे मेन जो है यहाँ पे ये मीडिया ही है। अगर ये आपका सबसे कम होगा तो यहाँ पे आपको इसको बढ़ा लेना है। इसको बढ़ाने से क्या होगा, आपका जो आवाज होगा आपके फोन का वो बढ़ जाएगा। जैसे कि देखिए मैं यहाँ पे जैसे जैसे बढ़ा रहा हूँ वैसे वैसे आवाज मेरा यहाँ पे बढ़ रहा है। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो रिंगटोन, सबसे इम्पोर्टेंट जो है यहाँ पे रिंगटोन है, जो कि कॉल करने के टाइम आपका आवाज नहीं आता है, इसके वजह से नहीं आता। अगर ये आपका कम होगा तो आपके मोबाइल में आवाज आएगा ही नहीं, तो इसको यहाँ पे बढ़ा के ही रखना है। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है नोटिफिकेशन। अगर आपके फोन में कोई भी मैसेज कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो उसका भी अगर आवाज आपको कम आ रहा है तो यहाँ से इसको भी आप बढ़ा सकते हैं। इससे होगा क्या, आपका जो नोटिफिकेशन आएगा वो बिल्कुल क्लियर आवाज में आएगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है अलार्म। अगर अलार्म आप अपने फोन में लगाते हैं और अलार्म आपका बहुत ही कम आवाज में बजता है सुबह सुबह या जब भी अलार्म लगाते हैं, तो उसके लिए आपको करना क्या है, उस आवाज को बढ़ाने के लिए यहाँ पे सिंपल सा इसको बढ़ा के कुछ इस तरीका से पूरा कर देना है। इसे पूरा बढ़ाने से होगा क्या, जब भी अलार्म लगाइएगा जिस टाइम, वो आवाज आपको क्लियर और ज्यादा आवाज में आपको सुनाई देगा। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है यूज द वॉल्यूम बटन टू एडजस्ट। अगर यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आप अपने फोन में जो रिंगटोन लगाना चाहते हैं यहाँ से लगा सकते हैं, अपने गैलरी से या अपने फोन से भी। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है डू नॉट डिस्टर्ब। यहाँ पे इसको जो है आपको यहाँ पे कोई छेड़छाड़ नहीं करना है, आपको सेम इसको इसी तरीका से छोड़ देना है। और उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट जो देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है सिम 1 इनकमिंग रिंगटोन। यहाँ पे सबसे मेन जो है, यहाँ पे अगर आपके फोन में 2 सिम लगा हुआ है तो यहाँ से आप अपने फोन का रिंगटोन को भी चेंज कर सकते हो। देख सकते हो यहाँ पे सारा रिंगटोन दिया हुआ है, यहाँ से आप अपना रिंगटोन को भी चेंज कर सकते हो। ये हुआ सिम 1 का। और यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है सिम 2, और यहाँ से आप दोनों सिम का इस तरीका से अपना रिंगटोन को चेंज भी कर सकते हो। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है सिम 1 मैसेज टोन। अगर आप यहाँ पे मैसेज का भी रिंगटोन चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से उसका भी यहाँ पे चेंज कर सकते हो, सिम 1 सिम 2 दोनों का। देख सकते हो यहाँ पे साफ साफ दिया हुआ है। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है कैलेंडर अलर्ट रिंगटोन। अगर यहाँ से इसको ऑन करते हैं तो यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे अगर आप अपने कैलेंडर में कोई भी रिमाइंडर लगाते हैं तो उसके लिए यहाँ पे ये यूज किया जाता है।
तो यहाँ पे इसको कोई भी छेड़छाड़ नहीं करना है इसमें। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है स्क्रीन लॉक साउंड। अगर इसको यहाँ से ऑन करके रखते हो तो अगर आप अपने फोन में कोई भी स्क्रीन लॉक लगाते हो तो यहाँ पे वो आवाज करेगा। और उसी तरीका से यहाँ पे है स्क्रीन कैप्चर टोन। अगर आप अपने फोन में कोई भी स्क्रीन शॉट लेते हैं तो यहाँ पे उसका भी आवाज यहाँ पे आपको आएगा अगर ये आपका ऑन रहेगा तो। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है मैसेज सेंड साउंड। अगर आप किसी को मैसेज करते हैं और आप चाहते हैं कि वो भी आवाज मुझे आए तो यहाँ से इसको ऑन कर सकते हैं। फिलहाल मैं तो इसको ऑफ करके रखा हूँ क्योंकि मैं घर में सो के अगर किसी से मैसेज करता हूँ तो घर में पता चल जाता है कि किसी से चैटिंग कर रहा है, किसी से मैसेज कर रहा है, इसीलिए मैं इसको यहाँ से ऑफ करके रखा हूँ। चाहे तो आप भी इसे ऑन ऑफ जो आप अपना मर्जी से कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे आपको अब कोई छेड़छाड़ नहीं करना है। यहाँ पे बस आपको यहाँ पे एक देखने के लिए मिलेगा ईआर कस्टमाइजेशन साउंड इफेक्ट। आपको इसके ऊपर क्लिक करनी है। जैसे इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा तो अगर यहाँ पे ये आपका ऑन होगा तो इसको यहाँ से ऑफ कर लेना है। जैसे कि मेरा देख सकते हो ऑफ है अभी। और इतना सेटिंग कर देने के बाद अब आपको अपने फोन की आवाज को चेक करना है कि अब आपका फोन में आवाज बढ़ा या नहीं बढ़ा। अगर इतना से भी नहीं होता है तो अब आपको यहाँ पे करना क्या, यहाँ से बैक होके आपको फिर से बता देता हूँ। आपको सेटिंग में अब कोई छेड़छाड़ नहीं करना है। और अब आपको अपने फोन के प्ले स्टोर को ओपन करनी है। और प्ले स्टोर में यहाँ पे आपको सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन, छोटा सा एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है जो कि 2-3 MB का एक एप्लीकेशन होता है। यहाँ पे आपको सर्च करना है वॉल्यूम बूस्टर। देख सकते हो यहाँ पे सबसे टॉप पे आ गया है वॉल्यूम बूस्टर। यही एप्लीकेशन को आपको अपने फोन में डाउनलोड करना है। तो मैं यहाँ से सिंपल सा इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ। आपको भी यहाँ पे इसी तरीका से इंस्टॉल कर लेना है। देख सकते हो यहाँ पे ये 3 MB का एप्लीकेशन है। मैं यहाँ से इसको सिंपल सा डाउनलोड कर लेता हूँ और उसके बाद मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। देख सकते हो यहाँ पे मेरा जो एप्लीकेशन है यहाँ पे ये डाउनलोड हो चुका है। सेम आपको इसी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और उसके बाद यहाँ से इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। और ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ सेटिंग करना है। आपको ये सेटिंग ध्यान से करना है, नहीं तो आपका स्पीकर भी फट सकता है अगर आप उल्टा सीधा सेटिंग कर देते हो। तो फर्स्ट काम करना क्या, यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ एक सेटिंग का साइन बना हुआ है, इसके ऊपर क्लिक करनी है। जैसे क्लिक करोगे तो आप इस वाले पेज पे आ जाओगे। अब यहाँ पे आपको सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे अब यहाँ पे सिंपल सा ये दोनों जो है इसको यहाँ से ऑन ही रखना है और उसके बाद यहाँ से बैक हो जाना है। अब यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है सबसे फर्स्ट पे वॉल्यूम 40% जो यहाँ पे दिया हुआ है। आप यहाँ से आप अपना फोन का आवाज को अपने अनुसार से बढ़ा सकते हैं। देख सकते हो यहाँ पे मैंने 53 कर दिया। अब इतना कर देने के बाद आपको अपने फोन में सॉन्ग को सुन के देखना है कि आपका आवाज बढ़ा या नहीं बढ़ा। और इतना कर देने के बाद भी नहीं होता है तो आपको यहाँ से फुल ही कर देना है। फुल कर देने के बाद फिर से आपको सुन के देखना है। और नीचे देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है बूस्ट। अब यहाँ पे सबसे मेन जो है यहाँ पे बूस्ट ही है। तो अब जो यहाँ पे है आपको बूस्ट जो करना है यहाँ पे आपको 40 से ज्यादा नहीं करना है, आपको 40 से कम ही रखना है। नहीं तो अगर आप 40 से ज्यादा करते हो तो आपका जो स्पीकर होगा आपके फोन का वो भी फट सकता है। अगर आप करना चाहे तो आप अपने रिस्क पर कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो साफ साफ वार्निंग भी दिया हुआ है कि अगर आप 40 से ऊपर करते हैं तो आपका स्पीकर जो है यहाँ पे रिक्सी हो जाएगा, आपका स्पीकर फट भी सकता है। तो यहाँ से आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे इसको एडजस्ट कर सकते हो। और इतना करके आपको अपना साउंड को सुन के देखना है कि आपका आवाज बढ़ा या नहीं बढ़ा। और ये सब सेटिंग कर देने के बाद भी अगर आपके फोन का आवाज बिल्कुल भी कम नहीं होता है जैसे ही है तो समझ लो आपके फोन का जो स्पीकर है वो पुराना होने की वजह से खराब हो चुका है, या उसमें कोई कचरा चला गया है, या उसमें पानी चला गया है। अगर ये सब करने के बाद भी नहीं बढ़ता है तो आपका जो स्पीकर होगा वो खराब हो चुका होगा। इसीलिए आपके फोन का ये सब सेटिंग करने की वजह से भी आपके फोन का आवाज नहीं बढ़ता है। तो फ्रेंड इस तरीका से आप अपने फोन के आवाज को बढ़ा सकते हो।